आप देख रहे हैं कफ सिरप में दरअसल डायविलिन ग्लाइकोल मिला होता है और ग्लाइकोल का इस्तेमाल, ये जो आप देख रहे हैं डाइथेनिल ग्लाइकोल और इथिलीन ग्लाइकोल का इस्तेमाल किया जाता है कफ सिरप में। यह कंपाउंड सिरप में स्वाद को बढ़ाता है, इसका इस्तेमाल किया जाता है स्वाद बढ़ाने के लिए। मीठा होने के चलते बच्चों के सिरप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। कंपाउंड 0.14 मिलीग्राम प्रति किलो में मिलाते हैं, लेकिन स्वाद बढ़ाना हो तो ज्यादा मिला देते हैं और यही जानलेवा है। 1 ग्राम प्रति किलो से ज्यादा मिलाने पर यह मौत का कारण बन जाता है। कंपनियों ने कंपाउंड की मात्रा का खुलासा नहीं किया है। पहले 2 दिन में उल्टी, दस्त, पेट में दर्द हुए बच्चों को, दिमाग सुन्न होने लगता है जिसे माइनर कोमा भी कहते हैं, और तीसरे चौथे दिन किडनी फेलियर हो जाता है, यूरिन पास नहीं होता है, ब्लड प्रेशर और ज्यादा बढ़ जाता है। 5वें से 10वें दिन तक पैरालिसिस हो सकता है और डीप कोमा में भी मरीज चला जाता है, मौत भी संभव है। स्थिति गंभीर होने पर बचाना मुश्किल हो सकता है। कोई अगर बच भी जाए तो किडनी की समस्या हो जाती है। यह समस्याएं इससे हो सकती हैं। आइए अब आपको सुनवाते हैं, सुनिए जरा डॉक्टर्स क्या कहना। कफ सिरप के बारे में मैं ये बताना चाहूँगी कि कफ सिरप बहुत तरह के होते हैं, डिफरेंट कॉम्बिनेशंस आते हैं। पहली चीज़ तो ये कि हर तरह का कॉम्बिनेशन जो होता है सेफ नहीं होता है। अगर किसी को ड्राई कफ है तो उसका डिफरेंट फार्मूला होता है कफ सिरप का, जो हम एडवाइस करते हैं एज अ डॉक्टर। और अगर वेट कफ है जिसमें स्पूटम निकल रहा है तो उसमें डिफरेंट फार्मूला एडवाइस करते हैं। समझने की ये ज़रूरत है कि खुद बिल्कुल भी सेल्फ मेडिकेशन ना करें, अपने आप ही कोई भी कफ सिरप उठा के ना पिएं, क्योंकि कफ सिरप ऐसा है कि डिफरेंट कॉम्बिनेशन का असर अलग तरीके से हो सकता है। बच्चों में खास करके ध्यान देने वाली बात है कि जो हम एडल्ट्स में कफ सिरप यूज़ करते हैं, सारे कफ सिरप जो है बच्चों में रेप्लिकेट नहीं कर सकते, उनको उनके लिए यूज़ नहीं कर सकते। तो बिल्कुल अगर आप अपने बच्चे को कोई भी कफ सिरप दे रहे हैं तो एक तो ओवर द काउंटर खरीद के ना दें, आप किसी डॉक्टर की सलाह से ही दें। आइए अब मैं आपको बताता हूं कि कैसे मौत का कफ सिरप बन रहा है। देखिए पिलर ग्राफिक्स है। मौत का कफ सिरप बनने के पीछे वजह यह है कि कंपाउंड भारत में 33 बच्चों की जान ले चुका है अब तक। केमिकल कंपाउंड की वजह से 2 बार